अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सईद बलोच एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान और साबिक वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी के खिलाफ साइफर साजिश केस की समाअत हुई। मुख्तसर समाअत थी, कोई लंबी चौड़ी ये समाअत नहीं चली, क्योंकि जो FIA के स्पेशल प्रोसिक्यूटर थे हामिद अली शाह, उनकी वालदा आज अलील थी और वालदा की अलालत की वजह से वो आज अदालत में पेश नहीं हो सके, जिसकी वजह से आज उन्होंने अपने दलाइल जो मुकम्मल करने थे वो दलाइल भी मुकम्मल नहीं हो सके। और इसके अलावा जो इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी के वकील थे बैरिस्टर सलमान सफदर, उन्होंने अपना जवाब वो तैयार करके आए थे, लेकिन चूँकि हामिद अली शाह के दलाइल मुकम्मल नहीं हो सके तो इसलिए उनका जवाब भी नहीं हो सका। और इस तरह अदालत ने जो कल इंदिया दिया था कि आज इस केस का फैसला सुना दिया जाएगा, वो फैसला भी ना सुनाया जा सका। इसके अलावा एक और बड़ी अहम डेवलपमेंट इसमें यह हुई कि आज जो प्रोसिक्यूटर थे उनकी जानिब से एक नई फुलझड़ी अदालत में छोड़ी गई और जो केस के मरकजी मुलजिम हैं अमरीकी जो अहलकार थे डोनाल्ड लू, उनको बतौर गवाह अदालत में पेश करने की इजाज़त मांगी है। इसके ऊपर आज गुफ्तगू करेंगे कि आज कमरा अदालत का माहौल क्या रहा, समाअत में क्या जो है वो पेशरफ्त हुई है, और इस मौके पर जब ट्रायल बिल्कुल मंतकी अंजाम तक पहुँचने वाला है, उस मौके पर अमरीकी अहलकार को बतौर गवाह अदालत में पेश करना, क्या इसकी आइन और कानून में किसी किस्म की कोई गुंजाइश है और इसका मकसद क्या है। अदालत ने आज स्टेट काउंसिल्स के साथ जो सवाल और जवाब किया, उससे भी एक बड़ी सूरत हाल जो है वो वाजे हो गई है कि ट्रायल किस तरह चलाया गया। इसके अलावा आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रोपोश रहनुमा हमाद अजहर मंजर आम पर आए हैं और उनकी जानिब से ये इंदिया दिया गया है कि आने वाले दिनों में PTI के मजीद जो रहनुमा हैं, जो रोपोश हैं, मंजर आम से गायब हैं 9 मई के वाक़यात के बाद, वो भी मंजर आम पर आने वाले हैं। इमरान खान साहब की जानिब से कुछ खसूसी हिदायत का भी उन्होंने जिक्र किया, वो भी सारी तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। मेरे साथ सीनियर कोर्ट रिपोर्टर बशारत राजा साहब मौजूद हैं। राजा साहब, आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जिस तरह कार्रवाई हुई, क्या आप चूँकि हाई कोर्ट काफ़ी अरसे से कवर कर रहे हैं, क्या किसी ट्रायल में इस मौका पर आकर किसी गवाह को अचानक अदालत में पेश करने के हवाले से कोई मिसाल मौजूद है कि जब ये पता हो कि ट्रायल जो है वो मुकम्मल होने वाला है और 1 या 2 दिन के बाद अदालत उसके ऊपर फैसला सुनाने वाली है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया बलोच साहब, आपने एक तो यहाँ पर जिक्र किया कि फुलझड़ी तो वो डोनाल्ड लू के हवाले से अपने बात जी। और दूसरा आज जो समाअत शुरू हुई तो मैं जब वो स्टेट डिफेंस काउंसिल जब उन्हें बुलाया गया तो एक चीज़ यहाँ हुई सामने आई कि 26 जनवरी तक इस मुल्क के अंदर एक निज़ाम नंगा नाच रहा था। उसका बरहना बदन वो बेलबास सड़कों पर नाच रहा था, जो किसी को कुछ कहता वही उसी को लेकर चलते। आज हामिद अली शाह जो प्रोसिक्यूटर, उनकी जानिब से एक दरख्वास्त दायर की गई थी कि हम डोनाल्ड लू को पेश नहीं कर, बल्कि जो उसने कांग्रेस के अंदर जो बयान दिया था ना, उसको हम पेश करना चाहते हैं। जो बात आपने की ना कि इस में ऐसी कोई नज़ीर नहीं मिलती कि आपकी अपील इस स्टेज पर हो, एपलेट फोरम पे आप आगे करें, कोई नई चीज़ इजाफी शामिल करें, इस तरह की कोई नज़ीर पाकिस्तान की अदालती तारीख में ऐसी नहीं है। लेकिन ये आज पहली दफ़ा हुआ और मैंने दिन को भी ट्वीट किया था कि ये तो एक वैसे उन्होंने कर दिया, चलो राइट है उनका, जिस तरह आज चीफ जस्टिस ने भी कहा कि अब आपका दरख्वास्त दायर करना और आपका हक बनता है। लेकिन जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने कहा जी अच्छा, इसका मकसद ये है, जिस तरह आप ये आपने दायर की कि आप डोनाल्ड लू को बुलाना चाहते हैं, उन्होंने कहा जी कि हम डोनाल्ड लू को अगर इजाज़त दें तो देखा जाएगा, अगर देखा जाएगा तो फिर जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने कहा कि इसका मतलब ये है कि हम इस बिल्कुल आखिरी मराल पर पहुंच चुके हैं, केस के आखिरी मराल पर हम फैसला करने वाले हैं और आपने आकर दरख्वास्त दे दी कि ताकि इस मामले को 3-4 माह और लटकाया जाए, लेकर इसको लेकर आगे जाया जाए। ऐसा नहीं हो सकता। बहरहाल ये है कि दरख्वास्त देना तो उनका हक था, वो जो उन्होंने दायर की है। तो चीफ जस्टिस आमर फारूक साहब ने कहा जी कि कहाँ है प्रोसिक्यूटर, तो उन्होंने कहा जी वो तो उनकी वालदा बीमार है, अल्लाह ताला उन्हें सेहत दे, अगर वालदा बीमार है तो उन्हें बकोले सियालकोट के वो वज़ीर दफा दौड़ गया जी वो कहे दौड़ गया जी, नस गया जी। मैं तो सही ये समझा था कि वो दौड़ गया जी। बहरहाल ये कहा गया कि अच्छा, अगर इस स्टेज पे जब डोनाल्ड लू साहब अगर आते हैं, अगरचा वो जब सेनेट में अपने कांग्रेस में पेश हुए थे और वहाँ कांग्रेस कमेटी ने उनसे सवाल जवाब किया था इसी मामले पर, वहाँ पर तो उन्होंने बड़े वाज़े अल्फाज में कहा था कि इमरान खान के इल्ज़ामात झूठे हैं। जहाँ गुज़श्ता रोज़ प्रोसिक्यूटर FIA
वो इस बात को तस्लीम कर चुके हैं इमरान खान दुरुस्त कि इमरान खान का मौक़िफ़ दुरुस्त है, दो इल्ज़ामात। contradiction। तो ये तो एक वाज़ेह तज़ाद आ रहा है नई दोनों में। चीज सामने आ तो फिर जाएगी इसका ना, मकसद फिर क्या है उसका- कि एफआईए क्या ज़हन में रखकर इन चीजों को करने वो वाली असल है? में वो चाहते थे कि इस केस को आगे लेकर जाया जाए, लेकिन मुझे लग नहीं रहा है कि अच्छा वो सोहेल साहब जिस तरह पहले यहाँ पर एक अपने वो कर रहे थे, तो सोहेल साहब ने कहा कि मैं मेरी ख्वाहिश है जी कि अगर इमरान खान के वकील कहते हैं, इमरान खान के वकील ले आए जी, अब दोनों लोगों को ले आए, बस ले आए उसको जनाब, पेश करें कोर्ट में, और जो उसके जो बयान दिया वो भी लेकर आए। लेकिन ऐसा अगर वो कहते हैं तो ऐसा होगा नहीं, उन्हें पता है वो उनका मकसूद ये है यार इस केस को आगे लेकर चला जाए, टूल दिया जाए। टूल दिया जाए। और फिर जिस तरह स्टेट डिफेंस काउंसिल, अच्छा वो अजीब व गरीब किस्म की, एक तो कोई अब्दुल रहमान साहब है, एक हजरत यूनुस साहब है। हजरत यूनुस। अब्दुल रहमान साहब को पूछा गया जी कि आप पहले वहाँ की अदालत के अंदर क्या, अपने अडयाला जेल के अंदर क्या कर रहे थे जिस वक्त आपको बनाया गया? उन्होंने कहा जी मैं पहले से मौजूद था, वहां पर मौजूद था नहीं, मतलब लेकर उन्हें जाया गया। मतलब ये कि स्टेट ये फैसला पहले कर चुकी थी कि इमरान खान के वकीलों को जरा मुकम्मल नहीं करने देंगे, उन्हें हटाएंगे। भाई चीफ जस्टिस ने स्टेट काउंसिल पूछा कि अपॉइंट किए आप, जाएंगे। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने पूछा कि आपने वक्त नहीं मांगा जी, आपने जो आपके मुकल थे मतलब इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी को काबिल और बहुत इंटेलिजेंट और लायक फायक कोई वकील होता ना, तो फिर भी वो 3 हफ्ते का टाइम मांगता जी। बिल्कुल ऐसा। उन्होंने कहा जी कि हम गए खान साहब के पास, शाह महमूद कुरैशी ने तो सिरे से बात ही नहीं की है। इमरान खान ने भी 2 मिनट दिए। 2 मिनट दिए। उसने कहा जी कि मैं अपने वकला के जो है ना, मेरे वकला जो केस लड़ेंगे, तो इस पर जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने कहा कि ये कैसे हो सकता है? अच्छा जो आपके पास जब ऑर्डर आया तो वो उसकी कहाँ से? उन्होंने कहा जी कि वो व्हाट्सएप पर आया, जेल इंतजामिया ने बताया। जेल इंतजामिया ने हमें बताया। वैसे व्हाट्सएप के चर्चे पाकिस्तान में बड़े ताने दिए जाते हैं कि साकिब निसार साहब JIT और JIT बनी और जो लोग उस वक्त व्हाट्सएप की बातें करते थे, जो हमारे बड़े बड़े इंटेलेक्चुअल और दानश्वर, ये बुनियादी तो डिसऑनेस्ट यार, ये इनकी बदयंती की इंतहा होती है। आज व्हाट्सएप का जिक्र है, आज कहीं आपको नहीं मिलेगा कि व्हाट्सएप कोई उसका जिक्र हुआ या नहीं हुआ। और JIT में उस वक्त व्हाट्सएप रोजाना कहा जाता था कि व्हाट्सएप। बहरहाल ये है कि वो उन्होंने कहा जी कि आप कल अगर ना आए प्रोसिक्यूटर, तो आपने बरसूरत जो उनका असिस्टेंट पेश हुआ था, मावन पेश हुआ था वकील, कि आपने बरसूरत कल दलाइल देने हैं, और हम कल इस पर जो है ना वो सलमान सफदर साहब से पूछा, तो उन्होंने तो पहले यार नई बात डाली कि अल्तवा मांग रहे थे कि अगले हफ्ते लेकर जाए इसे। लेकिन जब इस पर उन्होंने कहा, चीफ जस्टिस ने कहा कि नहीं हम ये नहीं कर सकते। अच्छा, इमरान खान साहब ने भी 29 जनवरी 2024 को, जब ये ट्रायल चल रहे थे, आम इंतखाबात से पहले की बात है, इमरान खान ने उस वक्त कहा था कि मैं साबिक आर्मी चीफ कमर जावेद बाजवा को भी और अमरीकी एहलकार डोनाल्ड लू को भी इस केस में तलब करना चाहता हूँ। वो आए या ना आए वो उनकी सवाबदीद है, लेकिन मैं उनको तलब करूंगा। उस वक्त स्टेट के इन्हीं वकला की जानिब से इस बात की मुखालफत की गई। तो अब वो खुद ही ये कह रहे हैं वो बात जो ये करते हैं ना, इनके गले पड़ जाती है। वो दूसरे अल्फाज में, अगर सादा अल्फाज में कहें, या तो थूका हुआ चाट रहे हैं यार, वो बात, ये वही बात करते हैं। लेकिन बलोच से मैं समझता हूँ जी, सच्ची बात ये है कि जिस दिन इमरान खान की यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट में साइफर केस की, शाह महमूद कुरैशी की जमानत का केस था ना, 15 दिसंबर, मैं समझता हूँ कि उसी दिन इस केस की बुनियादें जो है ना खोखली कर दी गई थी। इस केस में था नहीं, वो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत उन पर सज़ाए मौत भी लगा दी गई थी। यहाँ पर ये पूछा कि जस्टिस मंसूर शाह ने पूछा जी कि किन ममालिक के साथ आपके तल्कात खराब हुए, हमें बताएं। प्रोसिक्यूटर ने कहा जी कि अखबारी तराशे पेश किए जी, वो हिंदुस्तान के किसी अखबार में लीड लगी हुई थी, 29 अखबारों के, फिर यहाँ की जी लीड लगी होती यार। वो तो उन्होंने फिर अदालत ने कहा, जस्टिस मंसूर शाह ने कहा था ये अखबारी तराशों पर बात नहीं होती, यहाँ पर हमें सबूत देने पड़ते हैं। और फिर यार मैं समझता हूँ बलोच इस केस में कुछ नहीं रह गया यार, इन्होंने वोट डाली हुई है, मदानी पानी निकाल रहे हैं यार किसी न किसी तरीके से, खाली पानी में मदानी डाली हुई है, कुछ नहीं निकलेगा। और वो किसका फैसला हाथ में हो चुका है। और इमरान खान को कल अगर इसका फैसला रिजर्व होता है, हो जाता है, अगर जुम्मे को फ्राइडे को ये फैसला सुनाया गया, तो इमरान खान को बरियत पर ये कोई डील वाला तासर जो दिया जाता है ना, डील शील नहीं करता भाई इमरान खान। अच्छा, ये वैसे कल से मैं भी मेरिट पर से बरियत मिलेगी। मैं एक चीज वैसे ये नोट कर रहा था कि एक वाज़े तौर पर ये मीडिया के अंदर भी एक लाइन जो है ना वो ली जा रही है कि उसको ड्रा किया जा रहा है ना, कि ये अदालतों के अंदर ना कुछ PTI के लिए एक बार फिर सॉफ्ट कॉर्नर पैदा हो गया और उसकी वजह से इनको रिलीफ मिल रहा है। क्या अदालतें अगर आइन और कानून के मुताबिक कोई फैसला करें तो क्या वो किसी सियासी जमात के लिए कोई सॉफ्ट कॉर्नर हो जाता है? ये नहीं, अदालतें आइन और कानून के मुताबिक फैसला करें तो कहते हैं डील नहीं, डील हुई है भाई। पहले जो उसका केस था इमरान खान का इद्दत वाला, उस पर बरियत पर उसका फैसला आ जाएगा, मेरिट पर उसके बरियत हो जाएगी,
इस फैसले में मेरिट पर फैसला आएगा। जो ये जो केस अभी सैफर वाला लगा हुआ है, तो इसके पीछे है, उसके में भी काफी हद तक 190 मिलियन पाउंड, उसके 190 मिलियन पाउंड के हमारे दोस्त सोहेल साहब ने उसके सही उसका तिया पाचा करके निकाला हुआ है। वो जितना केस स्टडी उन्होंने किया है ना, वो बाकी किसी साफी ने नहीं किया है, पर उसमें भी कुछ भी नहीं है यार। वो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट के अंदर उस केस में मशरक बैंक ये एविडेंस दे चुका है यार कि वो पैसे उसके लीगल तरीके से। देखिए ना, यही बात है कि अगर काजी साहब को ये लगता कि इसमें किसी किस्म के कोई फ्रॉड या कोई 2 नंबरी या कोई इमरान खान को कोई फायदा पहुंचाया गया, तो काजी साहब ने तो केस वो बैरियर टाउन का था, मुआहदे की खिलाफ वर्जी का, उसके अंदर से 190 मिलियन वाला मामला उठाया, टेकअप किया, उसके ऊपर जवाब भी तलब किए और वो जवाब जमा भी हुआ। बैंक ने जवाब दिया जी कि ये पैसे उसके थे और उन्होंने भेजे। तो फिर उसके बाद काजी साहब ने निपटा दिया, सेकंड में इमरान खान के अकाउंट में नहीं गया, बल्कि उसने शक्ल तक नहीं देखी यार। और उसके ऊपर रियासत को 14 अरब रुपए का जो है वो प्रॉफिट भी आ चुका है, क्योंकि वो बैंक में जमा रहे ट्रेजरी बिल्स के तौर पर जो है वो अभी हुकूमत के खाते में चला गया। वो जाना था सिंध हुकूमत के खाते में, काजी साहब ने तो फेडरल गवर्नमेंट को चले यार। वो भी वैसे मुझे लगता है काजी साहब जब रिटायर हो जाएंगे तो शायद बैरियर टाउन वाले दोबारा सुप्रीम कोर्ट में दरखास्त दायर करें, क्योंकि इनके होते हुए तो शायद उनको इंसाफ मिलता नजर नहीं आता। अच्छा राजा साहब, दूसरी अहम बात, आज हमाद अजहर साहब काफी टाइम के बाद मंजर आम पर आए हैं। क्या आपको लगता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जी सेंट्रल सेक्रेटरीट में आए, वहाँ पर उन्होंने कुछ गुफ्तगू भी की कि मुझे इमरान खान की जानब से गुज़श्ता रोज़ ये पैगाम पहुँचाया गया कि अब आपका मंजर आम पर आने का वक्त हो गया है, और उन्होंने ये भी कहा कि आने वाले दिनों में मुराद सईद समेत जो दीगर रोपोश रहनुमा है वो भी मंजर आम पर आएंगे। क्या आपको लगता है कि PTI पंजाब के अंदर एक तगड़ी सियासी मुहिम चलाने वाली है और वो मुमकिन तौर पर तहफ़्फ़ुज़ आइन तहरीक का जो एक आगाज़ बलूचिस्तान से किया गया था वो भी उसमें शामिल हो सकती है? आज मौलाना फजल रहमान के साथ PTI वफद की मुलाकात है, रात को 8 बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की जाएगी, सेटल हो चुके हैं। तो क्या लगता है कि क्या कोई मनसूबा बंदी इस हवाले से? मैं समझता हूँ कि ये जो पंजाब है ना, पाकिस्तान का ये सूबा पंजाब, यहाँ पर वो पानीपत की अब लड़ाई यहाँ ही लड़ी जाती है यार। जो पंजाब जीतता है ना, उसके पास पाकिस्तान होता है। इमरान खान ने एक दफा कहा था कि मैं लाहौर बैठूंगा इंतखाबात से बहुत पहले, जब वो नहीं हुए थे, तो उन्होंने कहा था मैंने पानीपत की वहाँ लड़ाई। अगर आप पानीपत की लड़ाई के बारे में देखें ना, तो ज़हीरुद्दीन बाबर ने जिस तरह इब्राहिम लोधी को शिकस्त दी थी ना, मैं समझता हूँ कि पंजाब की कंडीशन वही है। जिस तरह आज हमाद अजहर ने कहा जी कि वो मंजर आम पर है, उन्होंने कहा जी कि बाकी रुपोश मुराद सईद का भी नाम उन्होंने लिया कि वो भी अब मंजर आम पर आ जाएंगे, और सफ़े सीधी कर ली। और जंग हमेशा जनरलों के, बहादुर जनरलों के सर पर जीती जाती है यार। अब इसका सिपा सलार तो इमरान खान ही है ना। इमरान खान, और इमरान खान आपको पता है कि वो जो उसकी साइकी है, जो इमरान खान की नफ्सियात है, वो उसका बड़ा तकड़ा खिलाड़ी है यार। वो हमेशा इमरान खान की एक बड़ी, जो मैं समझता हूँ कि जो सबसे बड़ी खुसूसियत है ना, वो ये है कि इमरान खान मुखालिफ की नफ्सियात बगाड़ के ना हावी होता है दूसरे पर। ये उसकी सबसे बड़ी, जैसे बॉलर क्रिकेट में भी ना बैट्समैन को बाउंस करते हैं और करते हैं, उनको परेशान करने की कोशिश करते हैं, खेलता है मुखालिफ की नफ्सियात से, वो खेलता है इमरान खान। और जब उसकी नफ्सियात में बगाड़ पैदा होता है ना, तो फिर इमरान खान अपना वो पंच बल लगाता है, फाइनल पंच, और फिर हतमी जीत जो है वो इमरान खान की होती है। मैं समझता हूँ कि अब जिस तरह ये मौलाना फजल रहमान साहब और महमूद अचकज़ई साहब, ये सारी वो जमहूरी कुव्वतें इकट्ठी हो गई ना एक जगह, और जिस तरह आप बता रहे हैं कि आज 8 बजे बाकायदा वो दावतनामा आ चुका है, दावतनामा प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हो जाएगी जी। तो फिर इनके लिए जो मौजूदा हुकूमत है ना, इसके लिए संभलना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो ये क्या लगता है कि जैसे आपने कहा कि पंजाब के अंदर पानीपत की लड़ाई का एक तरह का उसका सीक्वल होने वाला है। आपको याद है कि गालबन 80 की दहाई में वली खान साहब ने कहा था कि एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ जो आखिरी लड़ाई है वो पंजाब के महाज पर लड़ी जाएगी। तो हमें तो फिर वही सिनेरियो बनता हुआ नजर आ रहा है। बलोच साहब, मैं आपको बताऊं कि कुछ यहाँ पर हमारे सुप्रीम कोर्ट में कुछ बुजुर्ग वकला भी हैं। उनमें से एक जो तहरीक इस्तिकलाल के पायनियर में उनका नाम है गिलानी साहब, आपके साउथ पंजाब से उनका तल्लक है। मैं अक्सर उनके साथ बैठक करता हूँ तो वो मुझे बहुत सारी चीज़ें बताते हैं। फिर कहते हैं बच्चा जी जब चीज़ें हुई थी तो तेरी उस वक्त पैदाश भी नहीं हुई, तू पैदा भी नहीं हुआ था। मुझे वो 2 हफ्ते पहले उन्होंने एक बात यहाँ बताई। मैं जब उनसे खुलकर मुकालमा कर रहा था तो उन्होंने मुझे कहा कि ये यहाँ से इनका डिक्लाइन शुरू हो चुका है। आपको पता है मुशर्रफ बहुत ताकत में था। मुशर्रफ का डिक्लाइन कब शुरू हुआ? मुशर्रफ का डिक्लाइन 3 नवंबर 2007 को शुरू हुआ था, जब उसने इमरजेंसी प्लस लगा दी थी। उसके बाद उसका डिक्लाइन शुरू हुआ। अब ये
बहुत ताकत में गए, आगे गए, सारा कुछ किया। फिर इन ये पाकिस्तान के 76 साल तारीख को देख लें, इनके सामने खड़ा कोई नहीं होता था ना, मैं एस्टैब्लिशमेंट की मैं बात कर रहा हूँ। तो फिर वो मनमानी करते थे, सारा कुछ करते थे। एक मर्द मुजाहिद उठा, मर्द कुस्तानी जिसे कहते हैं, वो उठा और उनके सामने खड़ा हो गया। उसने कहा नहीं भाई, आप जो कह रहे हैं ये तो नहीं होगा। अब हमारे जो है, हमको गुलाम है आपके, हमें आप मसल के जब भी दिल करता है हमें मसल देते हैं, आइन और कानून को जूते की नोक पर रखते हैं, ऐसा नहीं होगा। और आप देखें, जब से वो मर्द कुस्तानी उनके सामने खड़ा हुआ है ना, तो इनका डिक्लाइन शुरू हो चुका है। और वो गिलानी साहब मुझे कह रहे थे कि बेटा इनका डिक्लाइन शुरू हो चुका है, और आने वाले 4-5 सालों में आप देखेंगे कि पाकिस्तान जो है वो तरक्की की शराह पर दौड़ेगा। मैं पूछा उनसे किस तरह होगा, तो फिर उन्होंने मुझे बताया कि इनको वापस जाना पड़ेगा अपनी असल जगह पर। असल बहुत शुक्रिया बशारत राजा साहब, बड़ी बेहतरीन गुफ्तगू हुई। इस वीडियो के बारे में आपकी जो भी आरा हो फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। सईद बलोच को इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।